ये है मेरी स्लाइम, मेरी प्यारी सी एक स्लाइम। गाइस मेरी भी एक स्लाइम। गाइस ये है मेरी स्लाइम, तो इतनी अच्छी सी यार स्लाइम है, ये देखो बिल्कुल। गाइस अभी ना ये जो स्लाइम है ना बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। अभी ना हम लोग इसको, तो गाइस अभी हमारी स्लाइम बन गई, इसको मैं आपको दिखाता हूँ। बाकी सारी स्लाइम इस डब्बे के अंदर है। तो गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा, प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं आपके लिए ऐसी व्लॉग बनाने तक के लिए बाय बाय।